अगर आपको हमारा ये वीडियो देखना है तो लास्ट तक देखना मत भूलेगा। और हम ये कैसे बनाते हैं ये भी आप देख सकते हैं। तो गाइस हमें इसमें पहले डालना है आटा, तो फिर हमें इसमें डालना है पानी, थोड़ा सा डालना बस। अभी इसमें फिर हम लोग मिक्स करेंगे, फिर हमें इसमें को मिक्स करना है। और पानी कम पड़ रहा है तो और पानी डाल लीजिए। तो देखिए हम लोग ने आटे में और पानी डाला है। फिर इसके बाद हम लोग तो इसमें हम लोग को नमक डालना था, आपको हम लोग ने पहले ही बता चुका था। इसको 2 घंटे के लिए रख, तभी हम लोग ने इसमें ऑरेंज कलर भी मिला चुका है। तो अभी इसको फिर से 2 घंटे के लिए रख दी। तो देख लीजिए गाइस, अब अभी हम लोग का स्लाइम बन चुका है। और अब आप हमारे पे विश्वास नहीं करोगे ना, सच्ची में एक बार बना के देखिए, सच्ची में अच्छा स्लाइम बनेगा एकदम। देखिए गाइस, और इसमें हमारे को कमेंट, लाइक, शेयर और सब सब्सक्राइब कर देना भूलना मत, नहीं तो फिर हम लोग वीडियो नहीं बना पाएंगे अगर आपका लाइक नहीं मिला तो।